हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं एक टचटेक का ब्लूटूथ हेडफोन रिपेयर करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, ये ब्लूटूथ हेडफोन मेरे एक फ्रेंड का है। तो इस हेडफोन का एक वन साइड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आती है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं इन हेडफोन की इन साइड को रिपेयर करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो फ्रेंड्स, हमारे ये हेडफोन का राइट साइड से कोई आवाज़ नहीं आ रहा। तो पता बच्चे मैं इसको खोल लेता हूँ। इस वायर को मैं तेज करने के लिए मल्टीमीटर लेता हूँ और मल्टीमीटर में को मैं क्वांटिटी मोड में लगाकर जो हमारा स्पीकर का 2 पॉइंट है उसको लगा के दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो मल्टीमीटर में कोई रीडिंग दिखा रहा है और फ्रेंड्स वो बीप के साउंड भी कर रहा है। तो पता बच्चे मैं तेज करके दिखा देता हूँ क्या हुआ है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, इस वायर का जो एक वायर है वो ख़राब हो चुका है। तो फटा बच्चे में इस वायर को बदल के आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप हमारे इस चैनल पर नई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो आगे का प्रोसेस देखते रहिए फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, इस प्रकार से मैं सोल्डरिंग की मदद से इन वायर को बाहर निकाल लेता हूँ। इस वायर को कहाँ मिलते हैं मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सो हमारी दुकान में मिलता है जो 80 रुपये या 40 रुपये में मिलता है इजीली। उस ईयरफोन की जो ख़राब हो चुका है उसका मैं ये वायर को यूज़ कर रहा हूँ। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, इस ईयरफोन को मैं रीयूज़ कर रहा हूँ। तो इस प्रकार से मैं सोल्डरिंग की मदद से स्पीकर को सोल्डर कर देता हूँ। इन वायर को भी यहाँ पर सोल्डरिंग कर देता हूँ बिल्कुल पहले जैसे। तो फटाफट से सोल्डरिंग हो जाने के बाद फ्रेंड्स मैं इसको यहाँ पर फिक्स करके बहुत अच्छे से लगा देता हूँ। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, इस प्रकार से मैं उसको यहाँ पर फिक्स कर देता हूँ और बाद में मैं उसको ऊपर वाले हिस्सा को भी फटाफट लगा देता हूँ। तो सब कुछ हो जाने के बाद फ्रेंड्स मैं आप लोगों को एक बार टेस्ट करके दिखा रहा। तो ये ब्लूटूथ हमारा कनेक्ट हो चुका है। तो देख सकते हो, अब मैं आप लोगों को एक बार NCS का म्यूज़िक प्ले करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं माइक लेता हूँ और टेस्ट करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ इससे ही और एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, बाय बाय।